हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू एसएससी मैथन बोट एंड स्ट्रीम के प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। ये एसएससी एमटीएस 2019 का क्वेश्चन है। बोट कवर्स 64 किलोमीटर इन 8 आवर अपस्ट्रीम, 120 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम इन 12 आवर्स। व्हाट इज द स्पीड इन मीटर पर सेकेंड। ये मिस मत कर जाना, नहीं तो आपको क्वेश्चन होता रहेगा, आंसर भी आता रहेगा लेकिन मिलेगा नहीं कोई आंसर। ठीक है। अब द बोट इन स्टिल वाटर में बोट का स्पीड निकालना है। तो क्या हो जाएगा सर, अपस्ट्रीम स्पीड u बराबर 64/8 इतना किलोमीटर प्रति घंटा, तो 8 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है। अब डाउनस्ट्रीम स्पीड क्या हो जाएगा सर, 120 किलोमीटर बाई 12 घंटा, तो 12 10 120, तो 10 किलोमीटर प्रति घंटा इतना दिया हुआ है। अब बोट का स्पीड क्या होता है सर, बोट का स्पीड हो जाएगा डाउनस्ट्रीम प्लस अपस्ट्रीम डिवाइडेड बाई 2, मतलब 10 प्लस 18 और 10 प्लस 8/2 मतलब 18/2 मतलब 9 किलोमीटर प्रति घंटा। लेकिन ये किलोमीटर पर आवर में है, इसको मीटर पर सेकेंड में करेंगे तो क्या किससे गुना करना पड़ेगा सर, 5/18। ठीक है। तो 9 2 18 5/2 मतलब कितना हो रहा है सर, 2.5 मीटर पर सेकेंड। ऑप्शन नंबर 1 इज़ द करेक्ट आंसर। ओके सर, थैंक यू, बाय बाय, स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट क्लास।